हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड C3 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आपको सिस्टम सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे जाना है। तो यहाँ पे आप कीबोर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको देखिए, अगर आपके फ़ोन में साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन इनेबल होगा, ऑन होगा, तो आप इसे स्टेप से बंद कर दीजिएगा, टर्न ऑफ कर दीजिएगा। तो इससे क्या होगा, आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इस स्टेप से आप कीबोर्ड साउंड को बंद कर सकते, ऑफ कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आज आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।